पनघट पे जो तू मेरे पास बैठता था, सारा ब्रह्मांड मेरे साथ बैठता था। जब तू मुझे रिझाने बंसी बजाता था, सारा संसार तेरे साथ गाता था। कृष्ण काया जो आँखों में बसती थी, कृष्ण छाया सदा साथ चलती थी। हे पूर्ण अवतारी चक्रधारी, 16 कलाओं के ज्ञाता, तेरे लिए ही सजती संवरती 16 सिंगार करती राधा। माता पिता गुरुओं का आदेश स्वीकार करना है, वेद ग्रंथ सार संसार में प्रसार करना है, भारतवर्ष से पापी राजाओं का संहार करना है, युधिष्ठिर से सत्यवादी राजाओं पे उपकार करना है। हे माधव, ये गोवर्धन पहाड़ सी जिम्मेदारियाँ छोटी सी उम्र में जो उठाओगे, यमुना के शांत तट पे पुष्प वृक्ष सी राधा, इस वृक्ष की आंचल छाँव में कब तक सो पाओगे। ये मधुर स्वप्न अधूरा ही छूट गया, जैसे भृगु के प्रहार से श्री हरि का योग निद्रा टूट गया। जब तेरी सवारी यमुना तट छोड़ चल पड़ी, तब भी राधा वृक्ष सी रही शांत अचल खड़ी। जाते जाते राधा का पुष्प हृदय साथ ले गए और अमिट प्रेम अनुभूति दे गए। धरा पे धर्म के लिए जो यज्ञ तुमने किया था, सर्वप्रथम राधा प्रेम का ही आहुति दिया था। वो जो हमारा छोटा सा गांव है, यमुना किनारे कदम की छाँव है। जितना सरल वातावरण, उतना सरल लोगों का स्वभाव है। हे माधव, गांव छोड़ मथुरा शहर जो जाओगे, पांडव के लिए खांडव प्रदेश श्रृंगार कर राष्ट्र की राजधानी इंद्रप्रस्थ बनाओगे, या पश्चिम रत्नाकर गर्भ से भूमि उद्धार कर माया नगरी द्वारका बसाओगे। हमारे गांव सा सुकून सरल मनोभाव कहाँ पाओगे। गोकुल में आज न कोई मधुर भाव उद्गीत होता है, समस्त संसार दुख में डूबा प्रतीत होता है। ऐसा लगता है आज जो सूर्यास्त होने वाला है, फिर न कभी पहले जैसा सूर्योदय होने वाला है। हे माधव, तेरी लीला अपरंपार है। तेरे अनेकों लोक, अनेकों ब्रह्म ब्रह्मांड हैं। हर लोक का भिन्न भिन्न सूर्य शशांक है, हर लोक का भिन्न भिन्न दिन दिनांक है। भूलोक पे ही न एक सा सूर्योदय सूर्यास्त है। हर जीव के लिए अलग दिन रात का आभास है। जिस जीव का जैसा चित्त में चेत है, चित्तवृत्ति है, प्रकृति परिवर्तन के प्रति वैसा मनभेद है, प्रवृत्ति है। कुछ निम्न चेत वाले कीट पतंग के लिए जीवन में एक ही सूर्योदय, एक ही सूर्यास्त है। कुछ चल अचल जीवों के लिए एक ही बसंत, एक ही बरसात है। नर मादा का मिलन, नई पीढ़ी का आगमन और धरा पे जीवन का उद्देश्य समाप्त है। इसी भूलोक पे कुछ मध्यम चेतना के जीव हैं, बाघ, शेर, हाथी, मनुष्य जैसे, जो थोड़े सबल हैं, जिनमें वंश व क्षेत्र संरक्षण की प्रवृत्ति प्रबल है। इनके जीवन में तो कई सुख दुख दिन रात हैं, कई मिलन वियोग, बसंत बरसात हैं। मेले में घूमते चरखे सा जीवन, हर बार नई शुरुआत है। प्रेम, भक्ति, कर्म, ज्ञान का स्तर जब बढ़ता है, मनुष्य मध्यम से ऊर्ध्व चेतना की ओर चलता है। इसी भूलोक में एक ऐसा भी लोक मिलता है, जहाँ प्रभु प्रेम का एक बार जो सूर्योदय होता है, फिर न कभी सूर्यास्त होता है। हे उद्धव सुनो, इस लोक में प्रिय से एक बार जो योग होता है, फिर न कभी वियोग होता है। हे माधव, तू अनंत, तेरा प्रेम अनंता। अनंत प्रेम भौतिक शरीर संपदा से अज्ञानी मानव ही तौलता। नंद बाबा के धनभार से जिसमें कंपन तक न हुआ, राधा वेणी पुष्पहार से वो तुलादान संपन्न हुआ। हे रुक्मणी, जो प्रभु प्रेम न मिले द्वारका स्वर्ण से, वे द्वारकाधीश
तत्क्षण रिझ जाएंगे तुलसी पर्ण से। हे माधव, सूरज सी तेरी आभा जो सीने में उभरती है, अमावस की रातों में भी मैं चाँद से चमकती हूँ। मरुभूमि की दोपहरी में जो धरा आग सी धधकती है, प्रेम पराग में घुली मैं फूलों सी महकती हूँ। हे माधव, ये दुनिया का मेला कठपुतलियों का खेला, हे सूत्रधार, मेरे जीवन की एक डोर सदा तेरे हाथों में रहती है। आज भी ये माटी की गुड़िया तेरे इशारों पे जी भर नचती है। दिन में भी तू, रात में भी तू, जागृत अवस्था में तू, निद्रावस्था में भी तू, जगत माया में तू, स्वप्न माया में भी तू, मेरी हर सांस में तू, जीव जीव में तू, कण कण में भी तू। अब मैं कहाँ रह गई कान्हा? हर जगह तू ही तू, तू ही तू। जहाँ राधा वहीं कान्हा, जहाँ माधव वहीं राधा। राधे कृष्णा, राधे कृष्णा।